उन्हें मजा चखाओ दोस्तों, गोम के लिए। हमारे मजे के लिए जंगली बेल। तुम्हारा मजा करने का तरीका अजीब है। ये मजेदार था। ऐसा लगता है कि वो उस छड़ी की सुरक्षा कर रहा है। वो जलती हुई तीली इतनी महत्वपूर्ण क्यों है? ये जो भी है, ज्यादा देर तक उसके पास नहीं रहेगा। पायरोन, उन जीवों को आराम करने की जरूरत है, उन्हें रास्ते से हटाओ। अद्भुत जल की शक्ति। तो तसारू, नॉक्टिस, उन माचिस की तीलियों को बुझा दो। ये तो मैं कहने वाला था। तेज हवा का झोंका। जंगल पानी की शक्ति। हमारा प्रदर्शन बहुत बढ़िया हो रहा है, नॉक्टिस का भी। नॉक्टिस भी से तुम्हारा क्या मतलब है, पत्थर के योद्धा? तेज हवा का झोंका। जब तुम जमीन पर गिरते हो तो बहुत अच्छे लगते हो। मजाक हो गया तुम्हारा। आज तुम बच के नहीं जा पाओगे। तुम लोग कौन हो? मैं अग्रोम हूँ, गौमिटी का देवता। अब तुम मेरी बात सुनो। तुम इस जलती लोग के साथ क्या कर रहे हो? हाँ, मैं तो एक संदेशवाहक हूँ। मुझे और मुसीबत नहीं चाहिए। मुझ पर दया करो, दया करो मुझ पर। अच्छा पैंतरा था नॉक्टिस, हमें बताओ उस संदेश में क्या है और हम तुम्हें जाने देंगे। चलो तुम तो अपना काम करो, चलो। मुझे इस संदेश को पढ़ने की आज्ञा नहीं है। मेरा काम तो इसे यहाँ तक लाना था बस। एक संदेश, वो भी मैगर से? क्या ये हमारे लिए है या किसी और के लिए? मुंह खोलो छोटे नुमाइंदे। ये मैगोर के भाई के लिए है। मुझे नीचे उतारो। मैं एक संदेशवाहक हूँ, मैं लड़ने नहीं आया। क्या कहा? मैगर का भाई? अब वो कहाँ से आया? मैंने कुछ ज्यादा ही बोल दिया। मैगोर मुझे इसकी सजा देगा। देखो, मुझ पर दया करो। एक लावा गौमिटी दया की भीख मांग रहा है। मैं दया की भीख मांगता हूँ। तुम्हें क्या लगता है कि तुम क्या कर रहे हो तसारू? वो दया की भीख मांग रहा है। मैं जहाँ से आता हूँ, हम अपने दुश्मनों को एक सही मौका देते हैं। अपनी आजादी के युद्ध के लिए तैयार हो जाओ छोटे। नहीं नहीं, चिंता मत करो, तुम्हें सिर्फ नॉक्टिस से युद्ध करना है। यही बराबरी का मुकाबला होगा। ध्यान से। खैर, टीम में तुम सबसे कमजोर हो। मेरा मतलब है तुम्हारे पास सिर्फ पंख हैं और अकड़। अब सुनो। तुम पागल हो गए हो। तुम जहाँ जा रहे हो वहाँ देखते क्यों नहीं, छोटी चिड़िया? तुमने उसे जाने दिया, बददिमाग। किसी ने उसे जाने नहीं दिया, वो बस अपने आप निकल गया। अगर तसारू को एक बराबर का मुकाबला चाहिए तो मैं उसके लिए तैयार हूँ। मेरे साम्राज्य में हम बराबर के मुकाबले की इज्जत करते हैं। जनाब, आपने उसे आराम से जाने दिया। अब वो सीधे मैगर के पास जाएगा। तुम्हें पता है गुस्से में तुम कितना अंट शंट बोलते हो नॉक्टिस? कुछ भी नहीं बढ़ता, तुम ना बस अपने आप ही। अगर हमें मैगर के भाई के साथ एक मुकाबला करने का मौका मिल जाए तो वो हमारे सामने टिक नहीं पाएगा। और ये बात तो पक्की है, अगर वो मुझे मिल जाए तो मैं उसे हथौड़े से मारूंगा। गौम के देवता, शांत हो जाओ। मेरा मैगर से कुछ भी लेना देना नहीं है। तो अब तुम शांति से बैठ जाओ। तो तुम्हें खेलना है? हाँ, अगर मैंने मैगर के भाई को ढूंढ लिया तो मैं उसकी काया पलट दूंगा। क्या तुम सब सिर्फ मजाक कर रहे हो या फिर? एक सच्चा गौम का देवता कभी मजाक नहीं करता। अगर अब हम सब शांत हो जाएं और ये मान लें कि मुझे ही लीडर होना चाहिए तो आगे की योजना बना सकते हैं। ओल्ड सेज, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? बस देख रहा हूँ। हम बस एक दूसरे की भूमिका निभा रहे थे। ये तो बस ऐसा है कि कुछ बेवकूफ गोम के देवता होने का दिखावा कर रहे हैं।
मुझे ऐसा लगता है जैसे ओल्ड सेज हमारी लड़ाई से कुछ खास प्रभावित नहीं हुए। अगर तुम चाहते हो और युद्ध करना तो मुझ पर अपना निशाना लगाओ। तुम पर कभी नहीं, भूल जाओ, तुम बहुत ही बूढ़े और कमजोर हो। ओल्ड सेज, तुम समझ नहीं रहे। हमें कुछ ऐसी चीजें पता चली हैं जो हमें युद्ध के लिए मददगार होंगी। ये सब क्या था ओल्ड सेज? मुझे लगा कि तुम लोग एक सच्चे योद्धा की तरह लड़ना चाहते हो। अब दिखाओ मुझे तुम क्या कर सकते हो। क्या योद्धा है, ये मजेदार होने वाला है। मुझे पहले इस बात को समझने दो, हम सब सिर्फ मजाक कर रहे हैं ना? हाँ, मजाक तो लग रहा है, पर सच कहूँ तो हम मजाक लग रहे हैं। जो अभी अभी हुआ, लड़ाई हमेशा अंतिम उपाय होना चाहिए, वो भी मैगोर जैसे विरोधी के खिलाफ। अगर तुम इस अनुभव से भी कुछ नहीं सीखे हो तो उम्मीद है कि तुम कुछ नहीं सीख पाओगे। ठीक है, मैं हार मानता हूँ, पर हमारे साथ हुआ क्या? क्या ये उसने किया? क्या वो ये कर सकता है? मेरी पीठ में तो बहुत दर्द हो रहा है, लेकिन तुम सब समझ जाओ, वो बहुत ताकतवर हैं। ओल्ड सेज, क्या तुम हम पर गुस्सा हो? अब इस तरह बैठे मत रहो, मुझे वो आग का संदेश दो। नहीं, रुको, वो जल जाएगा। ये थोड़ा अजीब है, तुम लोगों को नहीं लगता? ये मैगर की तरफ से है, उसके भाई के लिए। हम तुम्हें इसके बारे में बताने ही वाले थे, लेकिन मुझे लगता है हम थोड़ा बहक गए। मैं पहले से ही जानता हूँ इसमें क्या था। तुम्हें पता है ओल्ड सेज, मैं तुम्हारी काबिलियत पर उंगली नहीं उठाना चाहता, पर मैगर का एक भाई भी है। ये बात तुम हमें पहले भी बता सकते थे ओल्ड सेज। अगर हमने मैगर के भाई को ढूंढ लिया तो हम उसका इस्तेमाल युद्ध में एक मोहरे की तरह कर सकते हैं। पर मैं नहीं चाहता कि तुम मैगोर की भाई की तलाश करो, और उसका सामना करने के लिए तुम्हें कोई अनुमति नहीं है। क्यों नहीं? हाँ? मेरी सलाह है कि लड़ाई के लिए इतने उतावले मत हो राजकुमारों, कम से कम इस वक्त तो नहीं। मैगोर के भाई का तुम्हारे इस काम से कोई मतलब नहीं है, उसे मैं देख लूंगा। पर ये हमारी लड़ाई है ओल्ड सेज, तुम क्यों लड़ना चाहते हो? हाँ, खामोश रहो। हाँ। तो जाहिर है कि हम उसकी नहीं सुनने वाले हैं। मैगर का भाई एक बड़ा सौदा है और मैं लड़ाई से पीछे नहीं हटूंगा। मुझे नहीं पता ओल्ड सेज को आखिर हो क्या रहा है, पर हाँ, मैं ये जरूर मानता हूँ कि मैगर का भाई हमारे लिए खोई हुई पहेली का एक हिस्सा है। पृथ्वी की शक्ति उजागर हो। हवा की शक्ति भी उजागर हो। जल की शक्ति उजागर हो। चाहे कुछ भी हो जाए, हम इसे खत्म कर कर ही सांस लेंगे। क्या हमें यकीन है कि हम सही रास्ते जा रहे हैं? तुम हमें बताओ जंगल के योद्धा, क्या तुम आसपास की झाड़ियों से दिशा के बारे में नहीं पूछ सकते? हम में से किसी ने नहीं देखा कि ओल्ड सेज कौन से रास्ते से गए। उन्होंने कोई निशान नहीं छोड़ा। वो हमेशा ऐसा करता है, हमें मदद की जरूरत है। अद्भुत शक्ति। ओल्ड सेज ने एक निशान छोड़ा है, एक कच्ची ऊर्जा का निशान। हमें बस उसके पीछे जाना है। मैं इसमें मदद कर सकता हूँ। अद्भुत शक्ति, जंगल की शक्ति उजागर हो। नट्स, हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है। लाजवाब। नट्स रास्ता बता सकता है, वो जंगल की ऊर्जा से वाकिफ है। सच में? ये तो मुझे बस छोटा बच्चा जैसा लग रहा है। तुम्हें यहाँ देखकर बहुत खुशी हुई। गलत निशान। हाँ? ओल्ड सेज तैरने चले गए हैं। ये मेरा इलाका है। अब उसको क्या हुआ? ये पानी बहुत गर्म है और सल्फर से भरा हुआ है। इस खाली दिमाग वाली लकड़ी ने हमें गुमराह किया। ये किसी काम का नहीं है। ओल्ड सेज वोल्केनो किंगडम में चला गया। मुझे इस पर यकीन करना इतना आसान नहीं होगा।
पर इसने पहले हमें कभी निराश नहीं किया। खैर अभी तो वो ऐसा ही कर रहा है, तो अब हमें क्या करना चाहिए ग्रोम? तो दोस्तों ऐसा लगता है हमें नए साथी मिलने वाले हैं। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? एक नहीं दो नहीं पूरे 4 गांव के देवता हमारे राज्य में घुसपैठ। वो गिन सकता है, अब क्या करें, डर कर भाग जाएं? मुझे पता भी नहीं कि वो क्या बोल रहा है। हमने किसी पर हमला नहीं किया है नॉक्टिस। तुमने अपने शरीर का तापमान बढ़ते हुए महसूस नहीं किया? तुमने लावा साम्राज्य में घुसपैठ की है और तुम हमसे अब क्या उम्मीद करते हो कि हम तुम्हारा स्वागत करें? याद करो ओल्ड सेज ने क्या कहा था, लड़ाई सबसे अंत में। पत्थर का हथौड़ा बनाओ। हम इन्हें सबक सिखा के रहेंगे। मुझे थोड़ी मदद चाहिए। सबके लिए शुक्रिया नट्स। मैं धरती को खिसका रहा हूँ। हे दोस्तों, हमारा गोम्स मोजो कहाँ है? हमारे सभी पत्थर तेजी से टूट रहे ये हैं। हमारी जमीन है, हम फायदे में हैं। ये लड़ाई तुम नहीं जीत सकते, किसी भी हालत में नहीं। कोई तरकीब? मैं पानी में जाकर उनको पकड़ूंगा। तुमने कहा ये रसायन से भरा हुआ था लॉर्ड पायरोन। रसायन से भरी नदी भी नदी ही होती है। और मुझे हर बार एक नई चुनौती चाहिए, समझे एग्रोम? मैं एक पानी के देवता को सारा महत्व नहीं लेने दूंगा। हवा जल की शक्ति। क्या तुम जानते हो कि आग और किस तरह बुझाई जाती है? मेरे बारे में मत भूलो, मेरे पास एक दोस्त है जो भूखा है। नहीं नहीं, खैर तुमने शुरुआत की थी पर खत्म हम करेंगे। शक्तिशाली रॉक बॉल का समय हो गया। विजय, कितना अच्छा जाना पहचाना एहसास है ये ये। तो उससे कहीं बेहतर था जैसा हमने सोचा था, क्या तुम्हें नहीं लगता? नर्स, तुमने हमें यहाँ क्यों बुलाया? क्या ओल्ड सेज भी इस तरफ आया था? तुम क्या करने वाले हो? एक जाल से दूसरे जाल तक का पीछा? वो सिर्फ एक गूफ बॉल है। हाँ, मैं वही करने वाला हूँ। सुन लिया परिंदे, मैं मजाक कर रहा था। शायद वो ग्लास एम्प्रेस हमारी मदद कर सके। जमीन की शक्तियों के बारे में उससे अधिक कोई नहीं जानता। हम उसे कैसे ढूंढें? वो ऐसे ही आती है। मैं इतना भी नहीं जानता कि उसका ध्यान कैसे खींचूं। शायद हम कर सकें, मुझे नहीं पता, लेकिन पूछ कर देखो। खैर चलो। ओ ग्लास एम्प्रेस, क्या आप सुन रही हैं? हमें आपकी मदद की जरूरत है। अगर आप कहीं यहाँ आसपास हैं तो हमारी मदद करो। सुन लिया ग्लास एम्प्रेस? नहीं नहीं, तुम्हें अच्छे से बात करनी नहीं आती है ग्रोम। मैं यहाँ हूँ। किधर है वो? हाँ? देखा, नट्स किसी चीज में तो माहिर है। आपका शुक्रिया महान एम्प्रेस। हमें ओल्ड सेज को ढूंढना है। उन्होंने हमें बहुत सारे सवालों के साथ छोड़ दिया है। जवाब काफी तकलीफदेह हो सकते हैं और तुम्हें उसके लिए तैयार रहना होगा। ओल्ड सेज बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि तुम्हें कुछ बातें पता चलें। पर हम ओल्ड सेज के दोस्त हैं। हम गोम की जमीन को बचाने के लिए एक साथ काम कर रहे हैं। हम मैगर को रोकने आए हैं और ये मौका हम अपने हाथ से नहीं जाने देंगे। मैं तुम्हें फिर से आगाह कर रही हूँ राजकुमार, कुछ चीजें ऐसी हैं जो तुम्हारे लिए अभी जानना जरूरी नहीं। वक्त के साथ तुम्हें सब पता चल जाएगा। जरा सुनो, वापस आओ, हमें उसे ढूंढना है। मुझे यकीन नहीं होता, सिर्फ उसका नाम पुकारना काम कर गया। लगता तो यही है। तो बस इतना ही था ग्रोम। माँ ने मना किया है क्या? माँ?
मैं बस मजाक कर रहा था। हाँ? हम ये कर रहे हैं या नहीं? हाँ? हाँ? ये तो जलते हुए पहाड़ का प्रवेश द्वार है। ठीक है, हम इतनी दूर आए हैं तो हमें अंदर भी जाना चाहिए। चलो। हाँ? क्या हम इन्हें मारने के लिए तैयार हैं? तुमने कोई आवाज सुनी? वहाँ नीचे क्या हो रहा है? हाँ? मुझे नहीं पता, एक जश्न? उसे वो सब नहीं पसंद। किसी सभा की तरह लगता है, पर किस लिए? वो देखो। उन्होंने ओल्ड सेज को कैद कर लिया। चलो शक्तियों का इस्तेमाल करते हैं। नहीं, रुको। इसकी जरूरत नहीं थी। शुक्रिया मैगोर। योजना के मुताबिक काम करो। हाँ? वो क्या कर रहा है? वो पागल हो गया है। ओल्ड सेज नहीं। मुझे तो पहले से ही शक था कि कोई गड़बड़ नहीं, जरूर अभी है। हमें पता नहीं वो गद्दार है कि नहीं। कुछ देर और रुको। हम कुछ भी सुनने के लिए बहुत दूर हैं। तो चलो पास जाते हैं। एग्रोम, तुम्हें पता है मुझे लड़ना पसंद है, पर शायद ये सही वक्त नहीं है। याद करो ग्लास एम्प्रेस ने क्या कहा था। हमें अभी तक कुछ भी ठीक से पता नहीं है। जल्दबाजी मत हम करो। बहुत कुछ जानते भी हैं। पृथ्वी की शक्ति उजागर जल की करो। शक्ति उजागर हो। परिवर्तन करो। हवा की शक्ति उजागर करो। जंगल की शक्ति उजागर हो। काम के लिए ये दिलचस्प होगा। लड़को नहीं। किसी के पास कोई तरकीब है? मेरे पास एक तरकीब है। अब वो बाहर बंद हो जाएंगे। पर हम अंदर बंद हो गए हैं। जब तक हमें जवाब नहीं मिलता कोई बाहर नहीं जाएगा। ये ओल्ड सेज क्यों मुस्कुरा रहा है ग्राम? ये लड़ने का समय है, बात करने का नहीं। शक्तिशाली रॉक बॉल। मैंने तुमसे कहा था कि इस मौके को जाने दो। तुमने जाने दिया, हमने नहीं। और अब तुम हमें बताओ कि आखिर यहाँ चल क्या रहा है ओल्ड सेज? मुझे लगता है इसके पास कोई जवाब नहीं है। उसे एक असली लड़ाई चाहिए। चलो लड़ते हैं। मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता ओल्ड सेज, पर मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। राजकुमार एग्राम, हमेशा एक चुनाव करना पड़ता है। याद रखो कि सही नजरिया सही फैसले की चाबी होती है, जिसकी वजह से मुश्किलें आसान हो जाती हैं। क्या तुम इस वक्त सही फैसला कर रहे हो एग्राम, या तुम्हारा दिमाग अभी भी बदले की भावना से भरा हुआ है? इस लड़ाई को बंद करो अभी। हमें लड़ाई रोकनी नहीं, जीतनी है बूढ़े गद्दार। दोस्तों, मुझे लगता है कि हम गलती कर रहे हैं। तुम्हारी गलती थी, तुमने इस पे भरोसा किया। तुम्हें धोखा दिया गया है। तुम्हें इस जाल तक उसे कॉमेडी ने लाया जिसमें तुमने भरोसा किया। अगर तुम गॉम के सच्चे देवता हो तो तुम उसे खत्म करोगे, इससे पहले कि वो तुम्हें खत्म कर दे। फैसला तुम्हारा है।
मुझे मार डालो अगर तुम्हारा दिल तुमसे ये करने को कह रहा है तो। नहीं क्या तुम पागल हो? उसने ही हमें इस जाल में फंसाया। नहीं, हम खुद इस जाल में आए। मैं तो इतना कहूंगा कि हमने ये जाल खुद ही बनाया। हम लड़ने के लिए इतने उतावले थे कि हम ठीक से सोच भी नहीं पाए। अब बस बहुत हुआ, अब हम सबको यहाँ से निकलना होगा। बेवकूफ बच्चे। नहीं, वो बेवकूफ नहीं हैं। वो दयालु, वफादार और बहादुर हैं। मुश्किल वक्त में भी। इतना तो मैं उन्हें जानता ही हूँ मैगोर। तो ये सब एक परीक्षा थी? बहुत हुआ, ये बताओ ये बुरा है या नहीं? और तुम सब सोचते हो कि मैं बेवकूफ हूँ। क्या तुम हमें यहाँ मैगर से लड़ने लाए थे? पर उसके भाई के बारे में ये सब क्या है? क्या हुआ अभी तक पता नहीं चला? हूबहू बहुत समानता है। ये नहीं हो सकता। मुझे यकीन नहीं होता। ओल्ड सेज, तुम मैगर के भाई हो? एक दिन सच सामने आएगा। याद रखना, नजरिया ही सब कुछ है। अपने आप पर भरोसा करना सीखो और कभी हार मत मानना। ओल्ड सेज, वापस आओ! ओल्ड सेज, क्यों? तुम्हें रोकना नहीं चाहता, लेकिन ये समय बर्बाद करने का नहीं है। वो देखो। मेरे पीछे आओ। एग्रोम, हमें निकलना होगा। हम यहाँ इनका मुकाबला नहीं कर सकते। हम ओल्ड सेज को वापस लाएंगे, फिक्र मत करो एग्रोम। उम्मीद करता हूँ ऐसा ही हो नॉक्टिस। तो एग्रोम, अब आगे क्या सोचा है? मैगर से फायर किंगडम को छीनना है और ओल्ड सेज को वापस लाना है। पर ये काम मैं अकेला नहीं कर सकता। इस काम को करने में मुझे तुम सबकी जरूरत पड़ेगी। मैं अकेला नहीं कर सकता। तुम अकेले नहीं हो एग्रोम। ओल्ड सेज रहस्यमयी है, पर उस पर भरोसा किया जा सकता है। और वो अकेला नहीं है जिसने ऐसा किया है। तो फिर एक साथ गोम के लिए। दोस्ती के लिए।